Hello creators, I am RJ Sarkar and you are watching my channel RJ Anything Colors। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे क्विलिंग का ये चिड़िया। और ये चिड़िया बनते कैसे हैं तो आइए सीखते हैं क्विलिंग में। तो जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो लेट्स गो फॉर स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स, पहले जो हमें सामान चाहिए तो वो पहले हम ले लेते हैं एक सीजर, एक पेंसिल, एक क्विलिंग टूल, एक ट्विज़र और एक ग्रीन कलर का शीट, थिक शीट, और साथ में चाहिए 3 mm का कुछ स्ट्रिप जो मल्टी कलर में है। तो आइए सीखते हैं। और सॉरी दोस्तों, मैंने एक ग्लू लेना भूल गया था। तो पहले इसको हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। तो आप ड्रॉ अपने आप कर लीजिएगा अच्छे से। तो मैं एक ड्रॉ कर रहा हूँ। और फिर इसको अभी एक ब्लैक लेंगे, हाफ स्ट्रिप, और इसको थोड़ा सा ओपन करेंगे और इसको टीयर ड्रॉप शेप देंगे जो बिग बनेगा इसका। उसके बाद जो लाइन है इसके ऊपर हम लोग ये फेविक्विल जो ग्लू है इसको हम लाइन के ऊपर ड्रॉ करेंगे ऐसे ही। फेविक्विल मैं इसलिए लेता हूँ कि ये जल्दी ड्राई हो जाता है दोस्त। तो आप भी शायद फेविक्विल ही लेंगे क्योंकि फेविकॉल से थोड़ा टाइम लग जाता है। तो इसके ऊपर ऐसे आपको जो आउटलाइन है इसको ब्लैक से करना है। ओके, आराम से करिएगा। मैंने आराम से किया है और वीडियो को मैंने थोड़ा स्पीड में दिया क्योंकि टाइम बहुत ले रहा था। उसके बाद हाफ ब्लैक एंड हाफ वाइट, इसको साइड रोल बनाइए, ब्लैक अंदर वाइट बाहर। इसके बाद ये बन गया आई। तो अभी लेंगे ब्लू, तो फुल ब्लू स्ट्रिप और इसको ओपन बड़ा सा एक लूज कॉइल बनाएंगे जितना आपसे बन पाए, जितना बड़ा, और इसको ऐसे चिपकाएंगे। तो मैं ऐसे ही चिपकाते जा रहा हूँ, आप देखते जाइए कौन सा स्ट्रिप मैंने लिया। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप लास्ट तक मेरे वीडियो देखते रहिए। अगर आप नए यूट्यूबर हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए क्योंकि मैं ऐसे वीडियो आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा।
तो ये चिड़िया बन गया। अभी एक सीजर लेंगे और इसको आराम से काटना है। बहुत ध्यान से काटिएगा क्योंकि ये ऊपर का जो आउटलाइन है ये कटना हो जाए। अब बहुत अच्छे से काटेंगे। चिड़िया बनके अभी रेडी। अभी हम लोग बनाएंगे फ्रेंड्स इसका जो लेग है, इस लेग को बनाएंगे। देखिए कितना सुंदर लग रहा है और बहुत ही इजी है, आप अच्छे से बना पाएंगे। तो लेग के लिए हमें ये जो ब्लैक स्ट्रिप है इसको डबल करेंगे, ऐसे डबल करते जाएंगे ग्लू लगा के। बड़ा आपको लेग चाहिए, अब उस हिसाब से इसको बनाएंगे। नीचे का जो फिंगर है मैं इसके लिए इसको कट किया और इसको ऐसे ग्लू लगा के चिपका देंगे। तो फ्रेंड्स आप लोगों को कैसा लगा ये वीडियो? आई होप कि आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा और बहुत ही इजी था, बहुत सुंदर है। तो आप मेरे वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए और साथ में सब्सक्राइब भी कर लीजिए और आने वाले वीडियो के देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो आज के लिए इतना ही। बाय बाय दोस्त।